हनीटस कफ सिरप का इस्तेमाल बच्चे, बुजुर्ग और बड़े सभी इसका सेवन कर सकते हैं। ये वाला कफ सिरप है हनी युक्त, तुलसी, मुलेठी एवं बनफशा के औषधीय गुणों से भरपूर। डाबर हनीटस किस तरह से हमें खांसी में फायदा पहुंचाता है और ये किस तरह से वेट और ड्राई कफ को दूर करता है, तो आइए जानते हैं। इसमें है औषधीय गुणों से भरपूर शहद, तुलसी, मुलेठी, सौंठ और बनफशा, जो गले में होने वाले दर्द, सूजन और ड्राइनेस को दूर करके कफ को बढ़ने से रोकते हैं। बनफशा एज ए एक्सपेक्टोरेंट की तरह काम करता है, जो शरीर में कफ के जमाव को बढ़ने से रोकता है और इस तरह से यह वेट कफ और ड्राई कफ में जल्द आराम भी पहुंचाता है।